आज मैं आपको सुनाऊंगा कि अंतरिक्ष की आवाज कैसी होती है। लेकिन सबसे पहली बात, अंतरिक्ष में कोई आवाज ही नहीं होती, क्योंकि स्पेस में ज्यादातर वैक्यूम है और वैक्यूम में साउंड वेव्स ट्रेवल नहीं कर सकती। लेकिन साइंटिस्ट फिर भी थोड़ा जुगाड़ बजाकर स्पेस में दूसरे प्लैनेट्स की आवाज को सुनने लायक बना सकते हैं। तो चलिए सुनते हैं।